तो दोस्तों स्वागत करते हैं आपको हमारे चैनल NS इलेक्ट्रिक। तो आज हम जानेंगे अगर आपका सीलिंग फैन जाम हो जाए या तो उसे कैसे आप रिपेयर कर सकते हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं ये हमारे पास एक सीलिंग फैन है। मैंने इसको ऑलरेडी खोल के अंदर नीचे किया हुआ है। तो अभी हम जैसा कि इसको पावर सप्लाई देंगे, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे पावर सप्लाई का केबल है, तो इसको हम कनेक्शन दे रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बिल्कुल नहीं घूम रहा है, बिल्कुल पूरा जाम हो चुका है। ये हाथ से घुमाने पर नहीं घूम रहा है, देख सकते हैं ये पूरा साइड ले रहा है। तो देख सकते हैं ये कुछ देर चलेगा फिर बंद हो जाएगा, क्योंकि ये इसका कोयल जो है उसका पूरा साइड ले चुका है। तो मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ लगा के। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये घूमते हुए बंद हो जाता है। तो देख सकते हैं पूरा जाम है, ये देख सकते हैं इसमें से आवाज़ें अभी आ रही है। तो ये देख सकते हैं। तो अभी आज हम इसको अभी रिपेयर करेंगे बड़े ही आसानी से। बने रहिए वीडियो में लास्ट तक, और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। और इसके बारे में अगर किसी भी सुझाव होकर जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट ज़रूर कर सकते हैं, मैं इसका जवाब आपको ज़रूर दूंगा। तो यहाँ पर कैसे देख सकते हैं मैंने इसको खोल लिया है। तो ये एक्चुअली इसमें प्रॉब्लम होता क्या है, जब ये हमारा कोयल का जो बीच का पॉइंट है इसमें देख सकते हैं इस बेयरिंग के अंदर घुसा हुआ रहता है। तो ये कोयल घूमते घूमते क्या हो जाता है कि ये इसका जो ये सरिया है ये घूम के मतलब पतला हो जाता है। इसकी वजह से ये इसमें प्ले हो जाता है। तो जाके ये हमारा जो कोयल का मेन रूटर है, ये रूटर इसमें से टकरा जाता है। तो फिर जाके हमारा सीलिंग फैन जाम हो जाता है। तो जैसा कि देख सकते हैं ये अभी बिल्कुल इजीली बाहर आ रहा है। तो ये इजीली बाहर आना नहीं चाहिए, ये एकदम पूरा टाइट रहना चाहिए बेयरिंग के साथ इसका जो रूटर है। तो ये बड़ा ही आसानी से बाहर आ चुका है। तो अभी हम इन दोनों को किस तरह से जाम करेंगे, तो आप बने रहे वीडियो में। हाँ, हम आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताते रहेंगे। तो जैसे कि देख सकते हैं इस रूटर का जो मुंह है, इसका मुंह पतला हो गया है। तो इस मुंह को हम इस टैंकी की मदद से इसमें इसके चारों तरफ कट लगाएंगे, क्योंकि ये कट लगाने से इसका जो साइज़ है वो थोड़ा बड़ा टाइप का हो जाएगा। मतलब कट जब हम लगाएंगे तो ये बेयरिंग के अंदर बड़े ही आसानी से टाइट होके बैठ जाएगा और फिर ये साइड लेना बंद हो जाएगा। तो हम इसमें अभी कट लगाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हम यहाँ पे इसको रखेंगे और इस टंकी की मदद से यहाँ इसको हैमरिंग करेंगे इस तरह से। तो देख सकते हैं यहाँ पर हम इसको कट लगाएंगे इस तरह से। तो हम बिल्कुल इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता करके इसकी चारों तरफ इसको घुमा घुमा के कट लगाएंगे इस तरह से, देख सकते हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं हमने इसका चारों तरफ यहाँ पे देख सकते हैं इसके हम चारों तरफ हमने इसको पूरा कट लगा दिया है। अब इसका साइज़ थोड़ा पहले के मुकाबले बड़ा है। और जैसा कि देख सकते हैं नीचे का जो बेयरिंग चाहिए ये 2 नंबर का रहता है। हमारे पास ये नया बेयरिंग है। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं ये बेयरिंग पूरा टाइट हो रहा है। तो अब जाके ये हमारा बराबर से बैठेगा, बिल्कुल घसेगा नहीं। तो जैसा कि देख सकते हैं, तो अभी हम सेम उसी तरह इसके इस साइड का भी बेयरिंग के अंदर का जो बेयरिंग रहता है इस साइड का, तो देख सकते हैं यहाँ पर अंदर से दिखाओ। तो यहाँ पर भी हम काट लगाएंगे बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से उस साइड हमने काट लगाया है, क्योंकि ये यहाँ पर वायर है कि सिस्टम नहीं दिया है, बाहर नहीं निकलेगा। तो हम यहाँ से इस तरफ से इसको कट लगाएंगे बिल्कुल इसी को इस तरह से ढाल के, ताकि ये भी यहाँ पे अच्छी तरह से फिट होके बैठ जाए। तो जैसा कि हमारा बाहर नहीं आ रहा है तो पंखा, तो हम इसको इस तरह से इसमें कट लगाएंगे बिल्कुल। ये बेयरिंग जिस जगह बैठेगा बिल्कुल उसी जगह को हमें इस तरह से कट लगाएंगे। तो अब देख सकते हैं बिल्कुल हम घुमा घुमा के लगाएंगे। थोड़ा घुरा दे, थोड़ा घुरा दे। तो जैसा कि देख सकते हैं इसके अंदर हमने पूरा कट लगा दिया है। तो अभी ये पूरा बिल्कुल देख सकते हैं पहले के मुकाबले पूरा टाइट हो गया है, बिल्कुल अंदर नहीं जा रहा है। तो अभी हम इसको हैमर की मदद से धीरे धीरे मार के अंदर घुसाएंगे, क्योंकि अभी ये पूरा टाइट होके अंदर जाएगा। क्योंकि पहले के मुकाबले ये पूरा टाइट हो चुका है, क्योंकि इसके हमने जो कट लगाया है कट की वजह से ये पूरा टाइट है। तो अभी हम धीरे धीरे से इसमें इसको घुसाएंगे। तो आप देख सकते हैं
तो बिल्कुल इसी तरह से ये प्रॉब्लम बस ऐसे ही सॉल्व हो चुका है हमारा। तो आप भी अगर आपका सीलिंग फैन अगर जाम है और साइड ले रहा है या खटखट आवाज़ें आ रही है, किस किस आवाज़ें आ रही है, तो आप इस तरह से सीलिंग फैन का अंदर कट लगा के इसका जाम रिपेयर कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसको हम अभी लगाएंगे, क्योंकि अभी ये पूरा उसका रूटर का जो साइज़ है बड़ा हो चुका है, क्योंकि इसलिए अंदर मतलब जाने में तकलीफ़ हो रहा है। तो हम इसको धीरे धीरे से इस तरह से हमर की मदद से अंदर घुसाएंगे। तो आप इसको बिल्कुल इसी तरह से हमर की मदद से इस तरह से धीरे धीरे से आपको मार मार के अंदर लेना है, क्योंकि ये अभी सरिया जो इसका रूटर जो है ये पूरा उसका साइज़ बड़ा हो चुका है, इसलिए जाने में तकलीफ होगी। तो आपको इस तरह से धीरे धीरे हमर को घुमा के इस तरह से घुमा के मार के अंदर लेना है। ज़्यादा जोर से नहीं मारना है, वरना ये कास्टर का है तो ये टूट जा सकता है। तो जैसे कि दोस्तों ये हमारा हो चुका है पूरा, हमने इसको कर दिया है फिटिंग। तो अभी हम इसको पावर कनेक्शन देंगे। तो देख सकते हैं ये कि बड़े ही आसानी से घूम रहा है। तो जैसे कि देख सकते हैं ये बड़े ही आसानी से घूम रहा है, ना कोई जाम है ना कोई खचखच आवाज़ है, बिल्कुल ओके हो चुका है। तो अब किसी भी फ़ैन अगर जाम हो जाए या इसमें से खटखट या खचखच की आवाज़ें आ रही है तो बिल्कुल इसी तरह आप इसे रिपेयर कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना, और चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इसी तरह की इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस रिलेटेड वीडियो हम अपने चैनल में देते रहते हैं।